सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Redmi A3X के फ़ोन में यहाँ पे वॉल्यूम प्रॉब्लम है, जिससे आपकी आवाज़ जो है कम आ रही है वॉल्यूम की, उसको बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो। इस वीडियो में हम बताएंगे सेटिंग कैसे करना है। इसको सेटिंग को जब ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। आपको थोड़ा सर्च का आइकान देखने को मिलता है, सर्च के आइकान पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके गाइस यहाँ पर आपको सर्च कर लेना का MONO। यहाँ पे इतना लिख के सर्च करोगे, ऊपर फर्स्ट वाला ऑप्शन है MON वाला, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का है, अब बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से बढ़ा सकते हो, अगर कम करना चाहते हो तो यहाँ से भी कम कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए।